हेलो एवरीवन। आज की क्लास के अंदर हम इसको कंटिन्यू करेंगे सीवीएस सिस्टम को। तो हमने इससे पहले हमने पढ़ा था हमारे प्रेशर वॉल्यूम लूप के बारे में। तो आज हम अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे और आज हमारे पास एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट लेकिन थोड़ा सा कंसेप्चुअल टॉपिक है। उसका नाम है एस टू स्प्लिटिंग। जो आपकी एस टू स्प्लिटिंग होती है, ये क्या होती है, ये क्यों होती है, और इसमें आपकी पैथोलॉजी और फिजियोलॉजी क्या है, इसको आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि व्हाट इज एस टू स्प्लिटिंग। कि व्हाट इज एस टू स्प्लिटिंग आपने याद रखना है कि हमारे जो हार्ट साउंड्स होती है ना, ये तो कौन कौन सी होती है। देखिए, आपको जो हार्ट की साउंड सुनाई देती है लब और डब में, वो दो होती हैं। एक होती है आपकी S1 और दूसरी कौन सी होती है, S2 होती है। जो S1 है, इट इज लब साउंड। ठीक है, ये क्या होती है, ये लब साउंड होती है। और जो आपकी S2 होती है, इट इज डब साउंड। ये क्या होती है, डब साउंड होती है। फिर आपको पता होना चाहिए कि जो आपकी S1 साउंड है, ये कब बनती है। तो आपने याद रखना है कि अगर हमारा मिट्रल, ठीक है, अगर हमारा मिट्रल और हमारा जो बाइकस्पेड और ट्राइकस्पेड, ठीक है, मिट्रल या फिर हमारा जो ट्राइकस्पेड वैल्व है ना, जब भी ये क्लोज होते हैं तो इनके क्लोज होने की वजह से हमें एक साउंड मिलती है जिसको हम लब साउंड कहते हैं या फिर S1 साउंड कहते हैं। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि जो आपकी S2 साउंड है, ये कैसे बनती है। तो S2 साउंड, इसको हम डब साउंड भी कहते हैं। और ये कैसे बनती है, आपने याद रखना है, जब हमारा पल्मनरी वैल्व, ठीक है, जब हमारा पल्मनरी वैल्व क्लोज होगा या फिर हमारा जो एओर्टिक वैल्व है वो क्लोज होगा। तो एओर्टिक वेल और पल्मनरी वेल जब ये दोनों क्लोज होते हैं तो हमारे पास साउंड बनती है, दैट इज कॉल्ड S2 साउंड। तो जब भी हम हार्ट साउंड्स की बात करते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि देयर आर टू मेजर हार्ट साउंड्स, एक S1 होती है, एक S2 होती है। जो S1 है, ये आपकी मिट्रल और ट्राइकस्पेड के क्लोज होने से बनती है। और जो S2 होती है, ये आपकी पल्मनरी और एओर्टिक वेल जब क्लोज होते हैं तो इनके क्लोज होने की वजह से एक साउंड पैदा होती है, दैट इज कॉल्ड S2 साउंड। ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, S2 साउंड कहते हैं। अब होता ये है कि अगर हम बात करें ना S1 साउंड की, तो अगर हम अपना हार्ट, पहले तो हम हार्ट थोड़ा सा ड्रा करते हैं और फिर मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, फर्ज करें कि ये आपका हार्ट है और ये इसके क्या है, टोटल 4 चैम्बर्स हैं। दिस इज, ऊपर क्या है, एट्रिया, और नीचे क्या है, वेंट्रिकल है। तो अगर हम एक सिंपल मिसाल लें कि जब हमारा ट्राइकस्पेड, ठीक है, जब हमारा ट्राइकस्पेड प्लस हमारा जो मिट्रल वेल्व है, जब ये दोनों क्लोज होते हैं तो इनके क्लोज होने की वजह से जो साउंड पैदा होता है, दैट इज कॉल्ड लब साउंड। इसको हम क्या कहते हैं, लब साउंड कहते हैं। और जो S1 साउंड होता है ना, इसमें ये होता है कि हमारा जो मिट्रल और ट्राइकस्पेड वेल्व है, ये दोनों एक ही टाइम पे क्लोज होते हैं, तो हमें एक ही साउंड सुनाई देती है, जो इसको हम कहते हैं S1 साउंड। चूंकि आपका जो बाइकस्पेड और ट्राइकस्पेड वेल्व एक ही टाइम पे क्लोज हो रहे हैं, तो इसमें हमें ना कोई खास मसला नहीं होगा। मतलब कि जो हमारी S1 साउंड होती है वो स्प्लिट नहीं होती। क्यों नहीं होती, क्योंकि जो आपका ट्राइकस्पेड और मिट्रल वेल्व है, ये दोनों एक ही टाइम पे क्लोज हो रहे हैं, तो इसमें हमें कोई भी स्प्लिटिंग नहीं मिलेगी। तो इट इज कॉल्ड S1 साउंड, इसको हम S1 साउंड कहते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं हमारी जो S2 साउंड है। देखिए, अगर मैं जस्ट समझने के लिए बनाऊं कि आपका ये राइट वेंट्रिकल है और ये क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल है। तो आपका जो राइट वेंट्रिकल होता है ना, यहाँ से आपकी क्या निकल रही होती है, पल्मनरी आर्टरी। और जो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, यहाँ से आपका क्या चीज निकल रही होती है, दैट इज योर एओर्टा। ये एओर्टा होता है। ठीक है। अच्छा, अब हम बात करें कि जो हमारा राइट वेंट्रिकल है, यहाँ पे एक वेल्व होता है एंड दिस वेल्व इज कॉल्ड पल्मनरी वेल्व। ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, पल्मनरी वेल्व कहते हैं। उसके बाद आपने याद रखना है कि जो एओर्टा होता है, एओर्टा जब यहाँ से स्टार्ट होता है, वहां पे भी एक वेल्व होता है एंड दैट इज कॉल्ड एओर्टिक वेल्व। इसको हम क्या कहेंगे, एओर्टिक वेल्व कहेंगे। तो हमने ये अभी अभी बात पढ़ी है कि जब भी हमारा एओर्टिक वेल्व क्लोज होता है और जब भी पल्मनरी वेल्व क्लोज होता है, तो इन दोनों के क्लोज होने से हमारे हार्ट के अंदर एक साउंड पैदा होता है, दैट इज कॉल्ड डब साउंड। उसको हम क्या कहते हैं, डब साउंड कहते हैं, या फिर हम इसको S2 साउंड कहेंगे, दैट इज कॉल्ड S2 साउंड या फिर डब साउंड। ठीक है। तो अभी तक हमने दो बातें पढ़ी हैं कि हमारा S1 कैसे बनता है, S2 कैसे बनता है। अगर हम बात करें S1 की, देखिए आपने याद रखना है कि जो S1 साउंड है, एक तो ट्राइकस्पेड, जो अभी मैंने आपको ऊपर बताया भी है, ट्राइकस्पेड प्लस आपका जो मिट्रल वेल्व है, जब ये दोनों क्लोज होते हैं तो इससे जो साउंड पैदा होती है, दैट इज कॉल्ड S1 साउंड। फिर आपने याद रखना है कि जो एस ट्राइकस्पेड और मिट्रल वेल्व होते हैं, ये आपके सिमल्टेनियसली एक ही टाइम पे क्लोज होते हैं, तो इसके अंदर हमें कोई भी स्प्लिटिंग नहीं मिलती, इसके अंदर हमें कोई भी स्प्लिटिंग नहीं मिलती। तो देयर विल बी नो स्प्लिटिंग इन द S1 साउंड। बट आपने याद रखना है, अभी हम इसका मैकेनिज्म भी पढ़ेंगे कि जो आपकी S2 साउंड होती है ना, S2 साउंड, S2 में चूंकि आपको पता है कि लेफ्ट साइड पे हमारे ब्लड ज्यादा होता है और राइट साइड पे कम होता है। तो अगर हम बात करें S2 साउंड की, जो S2 साउंड है, इट इज ड्यू टू क्लोजर ऑफ पल्मनरी वेल्व। ठीक है, एक तो हमारा पल्मनरी वेल्व प्लस हमारा जो एओर्टिक वेल्व होता है, जब ये दोनों क्लोज होते हैं तो इनके क्लोज होने से जो साउंड पैदा होती है, दैट इज कॉल्ड S2 साउंड। अब जब ये दोनों क्लोज होंगे तो इससे S2 बनेगी। अब होता ये है कि चूंकि हमारे पास जो आपका एओर्टा है वो जल्दी क्लोज हो जाता है, जो एओर्टिक वेल्व है वो थोड़ा सा पहले क्लोज होता है एज कंपेयर टू पल्मनरी वेल्व।
तो अगर हम बात करें कि जो S2 साउंड होती है ना, ये स्प्लिट हो जाती है। कैसे देखें, मैं आपको समझाता हूँ। फर्ज़ करें, अगर हम बात करें कि आपका इन दोनों में जो देखें, एक आपका पल्मोनरी वाल्व है, एक आपका एओर्टिक वाल्व है, ये दोनों क्लोज़ होते हैं तो S2 साउंड बनता है। अगर हम बात करें कि इन दोनों में पहले कौन-सा वाल्व क्लोज़ होगा, तो आपने कहना है इन दोनों में जो हमारा पहले वाल्व क्लोज़ होता है, उसका नाम क्या है? एओर्टिक वाल्व है। तो ये मैंने ड्रॉ कर दिया कि दिस इज़ योर A2। A2 का मतलब क्या होता है कि आपकी जो एओर्टा है, जो S2 साउंड है, उसके एओर्टिक वाल्व, ठीक है? तो A2, A2 आपका क्या होता है? पहले क्लोज़ होता है और उसके कुछ मतलब बहुत थोड़े टाइम के बाद आपका सेकंड वाल्व क्लोज़ होता है, जिसका नाम क्या होता है? दैट इज़ कॉल्ड P2। इसको हम क्या कहते हैं? पल्मोनरी वाल्व। तो ये इसको हम कहते हैं S2 स्प्लिटिंग, कि आपकी जो S2 साउंड है, वो हमें हम थोड़ी-सी ना मतलब स्प्लिट सुनाई देती है। जैसे लब डब है ना, तो डब हमें थोड़ा-सा डब मतलब कि डब डब, जो डब डब होगा वो 2 दफ़ा सुनाई देगा। ये क्यों होता है? इट इज़ ड्यू टू स्प्लिटिंग ऑफ द S2 साउंड, ठीक है? तो हम इसको दोबारा से लिखते हैं ताकि आपको मेरी बात समझ आ सके। देखें, मैंने ये कहा कि जो आपकी S2 साउंड है, ये जब स्प्लिट होती है तो इसमें क्या होता है, आपके एक एओर्टिक वाल्व होगा, एक पल्मोनरी वाल्व होता है। अब होता ये है, चूँकि हमारा जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, इसका प्रेशर ज़्यादा होता है, तो जो आपका एओर्टिक वाल्व होगा ना, ये जल्दी क्लोज़ हो जाएगा और एओर्टिक वाल्व जैसे ही क्लोज़ होगा तो उसकी कुछ देर के बाद आपका जो पल्मोनरी वाल्व है वो क्लोज़ होता है। तो जब ये दोनों क्लोज़ होते हैं बट इनके दरमियान एक टाइम गैप है, तो उस टाइम गैप की वजह से हमें क्या मिलता है, हमें इस उस टाइम गैप की वजह से इनके दरमियान हमें जो S2 साउंड होगी वो स्प्लिट मिलेगी। मतलब कि जैसे लब है ना, तो लब तो S1 साउंड है, वो उसमें तो कोई स्प्लिटिंग नहीं होती, वो तो इकट्ठे टाइम पे क्लोज़ होते हैं। बट जो S2 साउंड है, इसमें जो डब होता है ना, वो डब मतलब जो आपका डब होता है, वो थोड़ा-सा आपको स्प्लिट सुनाई देता है। इसको हम कहते हैं S2 स्प्लिटिंग। तो आई होप कि आपके माइंड में थोड़ा-सा कॉन्सेप्ट बन गया होगा कि S2 स्प्लिटिंग होती क्या है, ठीक है? उसके बाद हम ड्रॉ करते हैं कि व्हाट इज़ फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। ये आपकी बुक का पहला टॉपिक है, जो आपकी बुक ने पहला-पहला पॉइंट लिखा हुआ है, वो यही लिखा हुआ है कि फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग का मतलब क्या है कि ये वाली स्प्लिटिंग आपको हर इंसान के अंदर देखने को मिलेगी। जितने भी इंसान नॉर्मल इंसान है, हर इंसान के अंदर आपको फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग देखने को मिलती है। ये क्या होती है, हम इसको समझते हैं। देखें, अगर हम ड्रॉ करें, तो इसमें हम ड्रॉ करेंगे, पहले हम एक्सपायरेशन पे ड्रॉ करेंगे, फिर हम क्या करेंगे, फिर हम इंस्पायरेशन पे ड्रॉ करेंगे। ठीक है? मैं आपको सारा समझाता हूँ, पहले हम ड्रॉ कर लें। देखें, जो इंस्पायरेशन है एक्सपायरेशन है, एक्सपायरेशन पे सबसे पहले तो मेरी S1 साउंड बनेगी। तो जो S1 साउंड होगी उसको मैं ग्रीन कलर से बनाता हूँ। तो ये आपकी क्या है, S1 साउंड है और S1 साउंड आपको कभी भी स्प्लिट नहीं मिलती। उसकी हमें एक ही बार मिलेगी एंड दैट इज़ योर S1 साउंड, ठीक है? तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया कि ये क्या है, आपकी S1 साउंड है जो मैंने ग्रीन कलर से बनाई है। उसके बाद अगर हम एक्सपायरेशन की बात करें, तो हमने याद अब अभी-अभी समझा है कि यार हमारा जो S2 साउंड है ना, वो हल्की-सी स्प्लिट हो जाती है। उसके अंदर जो एओर्टिक वाल्व है वो पहले क्लोज़ होता है और पल्मोनरी वाल्व बाद में क्लोज़ होता है। तो हम यहाँ पे एक इस कलर से बनाते हैं कि ये वाली जो बार है, ये कौन-सी है? ये S2 की है, लेकिन S2 के कौन से वाल्व की है? तो दैट इज़ योर एओर्टिक वाल्व, ठीक है? तो यहाँ यहाँ पे मैंने लिख दिया कि दिस इज़ योर A2। ये क्या है? आपका A2 है। उसके बाद हम आगे चलते हैं। आप कहते हैं कि अच्छा, A2 के बाद फौरी बाद एक और भी साउंड बनती है जो आपके पल्मोनरी वाल्व से बनती है। पल्मोनरी वाल्व इसके थोड़ी देर के बाद क्लोज़ होगा, तो ये मैंने रेड कलर से क्या बनाया है? P2 बनाया है, ठीक है? तो ये जो दोनों साउंड्स हैं, इस साउंड्स को हम क्या कहेंगे? S2 साउंड। तो अगर आप इस बार से भी समझेंगे, तो आपकी जो S1 साउंड है, उसके लिए हमें एक बार मिली है। वो क्या है? वो आपकी उसमें कोई स्प्लिटिंग नहीं हुई। बट जो S2 है, इसके अंदर आपको A2 और P2 मतलब जो आपका एओर्टिक वाल्व है, वो थोड़ा-सा पहले क्लोज़ हो गया है और पल्मोनरी वाल्व थोड़ी देर बाद क्लोज़ हुआ है। तो जो S2 साउंड है, वो स्प्लिट हो गई है इंटू 2 साउंड्स, ठीक है? A2 एंड P2। उसके बाद हम आगे चलते हैं, तो आप कहते हैं कि अच्छा, ये तो हमें समझ आ गया है, इसमें मज़ीद क्या होगा? तो आपकी जो इंस्पायरेशन होती है, देखें इंस्पायरेशन, अब हम ना इसको डिस्कस करते हैं कि जब आप इंस्पायर करते हैं, तो आपकी जो S2 स्प्लिटिंग है, उसपे क्या फ़र्क आता है? देखें, सबसे पहले आप सबको पता है कि जब हम साँस को अंदर लेके जाते हैं, आप सब सारे क्या करें, आप साँस को जब अंदर लेके जाएँगे, तो आपका जो इंट्राथोरैसिक प्रेशर होगा ना, इंट्राथोरैसिक प्रेशर, इंट्राथोरैसिक प्रेशर क्या हो जाएगा? इंट्राथोरैसिक प्रेशर आपका डिक्रीज़ हो जाएगा। देखिए, जब आप साँस को अंदर लेके जाते हैं, तो आपकी जो चेस्ट कैविटी है, जो आपकी छाती का वॉल्यूम है, वो क्या हो जाता है? वो डिक्रीज़ होता है। तो इंट्राथोरैसिक प्रेशर विल ड्रॉप और आप सबको पता है कि जो हमारी थोरैक्स होती है, इसके अंदर से हमारी वेन्स गुज़र रही हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारी सुपीरियर वेना केवा और इन्फीरियर वेना केवा। तो हमारी जो वेना केवा होगी, उसके ऊपर प्रेशर भी कम हो जाएगा। जब उसके ऊपर प्रेशर कम होगा, तो उससे क्या होगा? उससे हमारा वीनस रिटर्न ज़्यादा हो जाएगा। ऐसे ही है ना, हमने पीछे पढ़ा भी था कि जब भी हम वीनोडायलेशन करेंगे, तो हमारा वीनस रिटर्न क्या हो जाएगा? ज़्यादा। तो ये हमने क्या किया कि वीनस रिटर्न ज़्यादा हो गया। जब वीनस रिटर्न ज़्यादा होगा, तो इससे हमने पढ़ा भी था कि जब हम प्रीलोड ज़्यादा देते हैं, तो हमारा स्ट्रोक वॉल्यूम भी ज़्यादा होगा। तो स्ट्रोक वॉल्यूम भी ज़्यादा हो गया। जब स्ट्रोक वॉल्यूम ज़्यादा होगा, तो उससे क्या होगा? उससे हमारा जो राइट वेंट्रिकल है, उसका जो इजेक्शन टाइम है, वो भी ज़्यादा हो जाएगा।
तो राइट वेंट्रिकल इजेक्शन टाइम विल इंक्रीज। इसमें क्या होगा, राइट जो वेंट्रिकल है उसका इजेक्शन टाइम भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो हमने अभी तक ये बात पढ़ी है कि जब हम सांस अंदर लेके जाते हैं तो हमारी जो थोरैक्स होती है वो क्या करती है, वो आपकी एक्सपैंड करती है, आपके इंट्राथोरेसिक प्रेशर कम होता है, जिससे आपकी वीना केवा के ऊपर प्रेशर कम लगता है और वीनस रिटर्न ज्यादा हो जाती है। जब वीनस रिटर्न ज्यादा होगी तो स्ट्रोक वॉल्यूम ज्यादा होगा, उससे क्या होगा, राइट वेंट्रिकुलर इजेक्शन टाइम ज्यादा होगा। अब देखिए आपका जो राइट वेंट्रिकल है, अब उसके अंदर क्या है, इजेक्शन, उसके अंदर ज्यादा ब्लड आ गया। जो आपका राइट वेंट्रिकल है इसके अंदर क्या हो चुका है, ज्यादा ब्लड आ गया। चूंकि इसके अंदर ज्यादा ब्लड आ गया तो आपका ये जो पल्मोनरी वेल्व है अब ये ज्यादा देर तक ओपन रहेगा। जाहिर बात है ब्लड को ज्यादा बाहर निकालना है ना, तो अगर ब्लड को ज्यादा बाहर निकालना है तो ये क्या करेगा, ये आपका पल्मोनरी वेल्व ज्यादा देर तक ओपन रहेगा। तो इसका मतलब क्या है कि हमारी जो S2 साउंड होगी उसके अंदर जो आपका पल्मोनरी वेल्व है वो मजीद थोड़ी देर के बाद क्लोज होगा। तो अगर हम इसको ड्रॉ करें, देखें S1 साउंड जो आपकी ग्रीन कलर की है वो तो वैसे की वैसी होगी, ठीक है, वो तो आपका वैसे की वैसे एक ही बार बनेगी, उसमें तो कोई मसला नहीं होगा। बट अगर हम बात करें S2 साउंड की, इसमें जो आपका एओर्टिक वेल्व होगा वो तो अपने टाइम पे क्लोज होगा, क्योंकि आपको पता है वो तो होता ही है। बट जो पल्मोनरी वेल्व है, ड्यू टू इंक्रीज वीनस रिटर्न, ड्यू टू इंक्रीज वेनस टर्न, जो आपका पल्मोनरी वेल्व होगा वो थोड़ी सी देर के बाद होगा, ओपन होगा, क्लोज होगा। तो इस वजह से जो हमें पहले स्प्लिटिंग मिली थी हमें उससे भी ज्यादा स्प्लिटिंग मिलेगी। तो हमारा जो पल्मोनरी वेल्व होगा अगर इसमें थोड़ा सा फासला है तो जो अगली बार बनेगी उसमें ज्यादा फासला होगा, ठीक है। तो ये हर इंसान के अंदर होता है, ये एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है, तो इसको हम कहते हैं नॉर्मल स्प्लिटिंग, ठीक है। तो नॉर्मल स्प्लिटिंग क्या होती है, जब हम इंस्पायर करते हैं, जब हम इंस्पायर करते हैं तो हमारी जो S2 साउंड है उसके अंदर क्या आता है, उसके अंदर एक डिले आता है। उसकी जो स्प्लिटिंग के अंदर P2 है, जो पल्मोनरी वेल्व है, उसके अंदर मजीद डिले आएगा एंड दैट इज कॉल्ड फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। इसको हम क्या कहते हैं, हम इसको फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग कहते हैं। और ये क्यों होता है, इट इज ड्यू टू इंक्रीज वीनस रिटर्न, ठीक है। यही सारी बातें आपकी बुक ने लिखी हुई हैं जो मैंने आपको इसमें समझाई हैं, ठीक है। जब भी आप इंस्पायर करते हैं तो आपकी जो S2 साउंड है वो मजीद स्प्लिट हो जाती है, उसके अंदर मजीद डिले आता है। वैसे एक्सपायरेशन के दौरान भी आता है, बट जब आप इंस्पायर करते हैं तो मजीद उसके अंदर डिले आता है, ठीक है। तो ये पॉइंट एक बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपने इसके अंदर याद रखना है। उसके अलावा ये तो हो गया नॉर्मल प्रोसेस जो हमें हर इंसान के अंदर देखने को मिलता है। बट अगर हम बात करें कि यार जो पैथोलॉजी है ये तो फिजियोलॉजिकल था ना, अगर हम बात करें कि पैथोलॉजिकल हमें किसके अंदर मिलती है, ठीक है, तो यहाँ पे हम वो वाली हेडिंग्स पढ़ेंगे कि जिसके अंदर जो पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग होती है, कि आपके जो S2 साउंड है वो क्या हो जाएगी, वो किसी पैथोलॉजी की वजह से स्प्लिट होगी, दैट इज कॉल्ड पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग, ठीक है। तो इसका एमसीक्यूज भी कैसे याद रखना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। बट हम सबसे पहले समझेंगे कि व्हाट इज वाइड स्प्लिटिंग, ठीक है। वाइड स्प्लिटिंग क्या होती है, तो वाइड स्प्लिटिंग में सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये होती क्या है। देखिए हम ना इसमें समझेंगे कि वाइड स्प्लिटिंग होती क्यों है। तो आपकी बुक ने लिखा हुआ है कि इट इज सीन इन कंडीशन दैट डिले राइट वेंट्रिकुलर एम्पटिंग, मतलब कि ये इस कंडीशन में हमें मिलेगा जिसमें हमारी जो राइट वेंट्रिकल है उसके अंदर क्या मिलेगा, राइट वेंट्रिकल एम्पटिंग डिले, कि आपका जो राइट वेंट्रिकल होगा वो जल्दी खाली नहीं होगा बल्कि थोड़ी देर के बाद, उस मतलब थोड़े डिले के बाद वो क्या होगा, एम्पटी होगा। तो राइट वेंट्रिकुलर एम्पटिंग मतलब जिसके अंदर भी डिले मिलेगा उसके अंदर मिलेगा। फॉर एग्जांपल अगर हम मिसाल लें, एक बंदा है उसको पल्मोनरी स्टेनोसिस है, तो जाहिर बात है कि जो पल्मोनरी स्टेनोसिस के पेशेंट होते हैं उनमें क्या होता है कि पल्मोनरी वेल्व क्या होता है, नैरो हो जाता है। पल्मोनरी वेल्व नैरो होने की वजह से उनमें क्या होगा कि उनके राइट वेंट्रिकल को क्या होने में, एम्प्टी होने में ज्यादा टाइम लगेगा, और जब ज्यादा टाइम लगेगा तो उनका जो पल्मोनरी वेल्व होगा वो नॉर्मल से ज्यादा टाइम के बाद क्या होगा, क्लोज होगा, और फिर जाके हमें S2 साउंड मिलेगी। तो इसमें एक तो पल्मोनरी स्टेनोसिस आता है, उसके अलावा राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक। देखिए हम आगे जाके पढ़ेंगे भी, जब ईसीजी पढ़ेंगे तो जो राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक होती है ना, इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि आपका जो राइट वेंट्रिकल होता है वो थोड़ी देर के बाद जाके डिले क्या होगा, एम्प्टी होगा। तो राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक। उसके अलावा आपने इसके अंदर याद रखना है कि हमारे पास इसमें होगा क्या, हम इसकी ना वो डायग्राम ड्रॉ करते हैं। देखिए हम बात करते हैं सबसे पहले एक्सपायरेशन की। तो एक्सपायरेशन में क्या होता है, हमारी जो S1 साउंड है, ठीक है, ये S1 साउंड है, तो S1 साउंड तो कभी भी स्प्लिट नहीं होती, उसका तो एक ही बार बनेगा। बट अगर हम बात करें S2 साउंड की, तो जो आपका S2 साउंड होगा ना, इसमें जो आपका एओर्टिक वेल्व होगा वो तो पहले क्लोज होगा, तो इसका मैंने नाम रखा A2। ये क्या है, आपका A2 है। उसके बाद आपका जो पल्मोनरी वेल्व है वो क्या होगा, वो मजीद डिले के बाद क्या होगा, वो मतलब कि उसमें ज्यादा टाइम लगेगा। तो आपका जो S2 साउंड होगा उसमें A2 पहले बनेगा, A2 के बाद आपके पास जो अगली बार बनेगी वो क्या बनेगी, वो थोड़े से डिले के बाद बनेगी। क्यों बनेगी, क्योंकि आपका जो राइट वेंट्रिकल है वो जल्दी खाली नहीं हो रहा, ठीक है, वो जल्दी एम्प्टी नहीं हो रहा। तो आपके पास
जो P2 होगा वो थोड़ी देर के बाद बनेगा, ठीक है? ये हो गई एक्सपायरेशन। बट अब हम क्या करेंगे, अब इसी बंदे ने क्या लिया, सांस लिया, तो जब ये बंदा इंस्पायर करेगा तो इसकी जो S1 साउंड होगी उस पर तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, S1 साउंड तो वैसे की वैसे रहेगी। बट हाँ, जो S2 साउंड है उसमें पहले एओर्टिक वेल्व, ठीक है, आपका जो A2 होगा वो क्लोज होगा, तो A2 वाली साउंड मिल गई। बट इसमें क्या देखें, हमने अभी अभी पढ़ा है कि एक तो इस बंदे को क्या है कि इसका राइट वेंट्रिकल पहले ही डिले के साथ क्या हो रहा है, एम्प्टी हो रहा है। ऊपर से इस बंदे को क्या मसला हुआ है कि इस बंदे ने इंस्पायर भी कर लिया है, तो जब ये बंदा इंस्पायर करेगा और इसमें क्या है, इसके अंदर जो इसका पल्मोनरी वाल्व है वो पहले से ही मतलब डिले हो रहा है, तो इसमें क्या होगा, मजीद ज्यादा डिले हो जाएगा। तो आपका जो P2 वाली बार होगी वो मजीद आगे जाके यहाँ पे जाके मूव कर जाएगी, तो इट इज कॉल्ड वाइड स्प्लिटिंग। इसको हम क्या कहते हैं, वाइड स्प्लिटिंग। तो वाइड स्प्लिटिंग आपको किन किस किस कंडीशन में मिलती है, ऐसी कंडीशन जिसके अंदर हमारी बॉडी के अंदर जो राइट वेंट्रिकल है वो प्रॉपर तरीके से एम्प्टी ना हो सके, तो इसमें हमें क्या मिलेगा, वी विल गेट वाइड स्प्लिटिंग, हमें क्या मिलेगी, वाइड स्प्लिटिंग मिलेगी, ठीक है? तो इसमें अगर हम मिसाल लें, आपसे पूछा जाएगा कि वाइड स्प्लिटिंग इज सीन इन, तो आपने याद रखना है ऐसी कंडीशन जिसके अंदर जो आपका राइट वेंट्रिकल है उसकी जो एम्पटिंग है, ठीक है, राइट वेंट्रिकल की जो एम्पटिंग है वो क्या हो जाए, वो डिले हो जाए। तो इन सारी कंडीशंस के अंदर हमें क्या मिलता है, इन सारी कंडीशंस के अंदर हमें इन सारी कंडीशन के अंदर वाइड स्प्लिटिंग मिलती है। इसकी अगर हम मिसाल की लें तो डेट इज पल्मोनरी स्टेनोसिस। ये एमसीक्यू आता है कि पल्मोनरी स्टेनोसिस के अंदर हमें कौन सी स्प्लिटिंग मिलेगी, तो आपने कहना है वाइड स्प्लिटिंग। उसके अलावा सेकंड नंबर पे आपने याद रखना है कि जो आपकी वाइड स्प्लिटिंग है ये और किसके अंदर मिलती है, तो डेट इज राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, ठीक है? तो राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक के अंदर हमें ये देखने को मिलेगी। उसके बाद हमारी जो अगली पैथोलॉजी है उसको भी हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, तो डेट इज योर फिक्स्ड स्प्लिटिंग, ठीक है? इसमें हम क्या करेंगे, फिक्स्ड स्प्लिटिंग की बात करेंगे। जो फिक्स्ड स्प्लिटिंग है इसमें आपने क्या याद रखना है कि इसमें चाहे एक्सपायरेशन हो चाहे इंस्पायरेशन हो, हमारी जो S2 साउंड है वो फिक्स्ड स्प्लिट होगी, इसलिए हम इसको फिक्स्ड स्प्लिटिंग कहते हैं। और ये किस कंडीशन के अंदर मिलती है, ये एमसीक्यूज भी आता होता है कि फिक्स्ड स्प्लिटिंग इज सीन इन, ये पीड्स का सवाल है। तो पीड्स के सवाल में आपसे पूछा जाएगा जो फिक्स्ड स्प्लिटिंग है, इट इज हर्ड इन AST, जो आपका एट्रियोसेप्टल डिफेक्ट होता है ये उसके अंदर हमें देखने को मिलती है। उसके अलावा आपने याद रखना है कि ऐसा होता क्यों है। देखिए, आपकी बुक ने मैकेनिज्म भी लिखा हुआ है कि जब आपको AST होगा ना, एट्रियोसेप्टल डिफेक्ट होगा, तो उससे क्या होगा कि आपका जो ब्लड होगा वो लेफ्ट टू राइट शंट करेगा, ठीक है? वो क्या करेगा, वो लेफ्ट टू राइट शंट करेगा। जब लेफ्ट टू राइट शंट करेगा तो उससे क्या होगा, आपके राइट एटिया का प्रेशर ज्यादा हो जाएगा। जब राइट एटिया का प्रेशर ज्यादा होगा तो ब्लड आपके राइट एटिया से किसके अंदर जाएगा, राइट वेंट्रिकल के अंदर। जब राइट वेंट्रिकल के अंदर जाएगा तो उससे भी क्या होगा, उससे भी आपके जो पल्मोनरी फ्लो है, जो पल्मोनिक फ्लो है वो ज्यादा हो जाएगा। तो पल्मोनिक फ्लो आपका ज्यादा हो जाएगा, क्यों ज्यादा हो जाएगा, जब आपके राइट वेंट्रिकल से ज्यादा ब्लड निकलेगा, ठीक है? तो ये उसने लिखा हुआ है कि फिक्स्ड स्प्लिटिंग हमें किसके अंदर मिलती है, AST के अंदर मिलती है। AST में क्या होता है, लेफ्ट टू राइट शंट होता है, राइट एट्रिया का प्रेशर ज्यादा हो जाता है जिससे ब्लड आपके राइट वेंट्रिकल में जाएगा, पल्मोनरी फ्लो ज्यादा होगा और आपका जो पल्मोनरी वेल्व है वो थोड़ी देर के बाद जाके क्लोज होगा, ठीक है? अब आप कहते हैं कि अच्छा ये तो समझ आ गया, लेकिन इसमें फिक्स्ड स्प्लिटिंग क्यों होती है? तो देखें, इसमें चाहे एक्सपायरेशन हो चाहे इंस्पायरेशन हो, स्प्लिटिंग आपकी बराबर होगी, ठीक है? हम इसको ड्रॉ करते हैं फिर आपको समझ आएगी। देखिए, फर्ज करें ये आपकी क्या है, एक्सपायरेशन है, ये क्या है, इंस्पायरेशन है। तो इन दोनों के अंदर हम सबसे पहले बात करते हैं कि ये आपका S1 है ना, तो S1 के अंदर ये आपकी एक बार है, ठीक है? S1 कभी भी आपकी स्प्लिट नहीं होती, तो ये हमने एक बार बना दी है। बट जो आपकी S2 होती है, जो S2 होती है इसमें क्या होगा, देखें, S2 में हमने अभी अभी पढ़ा है कि पहले हमारी क्या बनती है, A2, पहले हमारा एओर्टिक वेल्व क्लोज होता है और कुछ देर के बाद जाके हमारा जो P2 है, जो पल्मोनरी वेल्व है वो क्लोज होता है। इस वजह से हम इसको S2 स्प्लिटिंग कहते हैं। अब चूंकि ये फिक्स्ड स्प्लिटिंग है तो चाहे इंस्पायरेशन हो चाहे एक्सपायरेशन हो, हमारे जो A2 होगा और P2 होगा ये दोनों क्या मिलेंगे, ये दोनों आपको फिक्स्ड स्प्लिट मिलेंगे। तो S2 जो स्प्लिटिंग होती है वो इसमें क्या होती है, बराबर होती है। आपकी बुक ने इसमें इक्वल का निशान लगाया हुआ है, तो इसका मतलब क्या है कि इट इज फिक्स्ड स्प्लिटिंग। इसमें आपका एओर्टिक और जो पल्मोनरी वेल्व होगा ये दोनों इनमें जो डिले होता है, एक्सपायरेशन और इंस्पायरेशन, ये दोनों बराबर बराबर होते हैं, इनमें कोई फर्क नहीं होता, ठीक है? तो आपकी बुक ने एक इसमें वर्ड लिखा है कि जो आपकी स्प्लिटिंग है, ठीक है, जो फिक्स्ड स्प्लिटिंग होती है ना, फिक्स्ड स्प्लिटिंग इज इंडिपेंडेंट, ठीक है, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ रेस्पायरेशन। मतलब चाहे आप इंस्पायर करें चाहे आप एक्सपायर करें, आपके अंदर जो स्प्लिटिंग होगी वो क्या होगी, वो फिक्स्ड ही होगी, ठीक है? तो ये पॉइंट आपने इसके अंदर देख लेना है। उसके बाद हमारे पास जो अगला पॉइंट आता है दैट इज आल्सो इंपॉर्टेंट वन, और उसका नाम है पैराडॉक्सिकल, ठीक है? दैट इज कॉल्ड पैरा
पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। जो पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग है इसमें आपको क्या पता होना चाहिए, देखिए पैराडॉक्सिकल हम हर उस चीज को कहते हैं कि जो नॉर्मल से हट के हो। मतलब कि हमने अभी अभी पढ़ा है कि हम जितनी भी, मतलब अगर हम नॉर्मल की बात करें तो हमारे पहले एओर्टिक वाल्व क्लोज होता है, बाद में पल्मोनरी क्लोज होता है, ये हमारी नॉर्मल बात है। बट अगर कोई पेशेंट है उसके अंदर पहले उसका पल्मोनरी वाल्व क्लोज हो, बाद में जाके एओर्टिक वाल्व क्लोज हो, तो चूंकि ये उलट काम हो रहा है तो इसको हम कहते हैं पैराडॉक्सिकल। तो इट इज कॉल्ड पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग हमें कब मिलेगी, देखिए आपने याद रखना है इट इज हर्ड इन कंडीशन जिसमें एओर्टिक वाल्व डिले होता है, ठीक है। तो ये हमें ऐसी कंडीशंस के अंदर देखने को मिलता है जिसमें क्या होता है, कंडीशंस इन विच देयर इज, ठीक है, इन विच देयर इज एओर्टिक वाल्व, ठीक है, एओर्टिक वाल्व डिले, ठीक है, एओर्टिक वाल्व डिले। जब भी हमारे एओर्टिक वाल्व का डिले होगा तो हमें पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग मिलती है। फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं, सबसे पहले हमारे पास आता है एओर्टिक स्टिनोसिस। देखिए जो एओर्टिक स्टिनोसिस है ना, एओर्टिक स्टीनोसिस, तो एओर्टिक स्टिनोसिस के अंदर क्या होता है, एओर्टा आपका जल्दी मतलब नैरो हो जाता है, तो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल जल्दी खाली नहीं होगा, तो एओर्टिक स्टिनोसिस में होगा। उसके अलावा आपने याद रखना है दैट इज लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। जब भी आपका लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक होगा, आपका जो लेफ्ट वेंट्रिकल होगा वो प्रॉपर तरीके से कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकेगा, और उसमें भी क्या होगा, उसके अंदर भी आपको पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग देखने को मिलती है। उसके बाद अगर हम बात करें कि अच्छा इसमें और क्या होता है, तो इसमें जस्ट ये होता है कि आपका जो नॉर्मल ऑर्डर है ना, जो आपका, देखिए पहले हम पढ़ते आ रहे हैं कि पहले एओर्टिक होगा बाद में पल्मोनरी होगा, लेकिन इसमें जो आपका नॉर्मल ऑर्डर होता है वो क्या हो जाता है, वो रिवर्स हो जाता है। तो ये इसमें सारी बात है। हम मिसाल लेते हैं, ठीक है, हम इसकी डायग्राम समझते हैं फिर आपको मजीद समझ आएगी। तो फर्ज करें कि दिस इज एक्सपायरेशन, ठीक है, ये क्या है, इंस्पायरेशन है। तो एक्सपायरेशन और इंस्पायरेशन को हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, देखें सबसे पहले आपकी आती है S1 साउंड, ये S1 है, तो यहाँ पे जो सिंगल बार बनेगी वो S1 है, और उसके बाद जो आपकी S1 इंस्पायरेशन में बनेगी वो भी सेम ही बनेगी। लेकिन मसला आता है S2 में। देखें S2 में आपको पता है कि पहले एओर्टिक क्लोज होता है, बाद में पल्मोनरी वाल्व क्लोज होता है, लेकिन चूंकि ये पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग है तो इसके अंदर पहले आपका एओर्टिक क्लोज होगा, तो इसमें जो A2 की बार होगी वो पहले बनेगी, और उसके बाद जाके पल्मोनरी की बार बनेगी। तो A2 जो बार होगी वो पहले होगी और पल्मोनरी की बाद में होगी। उसके बाद अगर हम बात करें कि जो आपका इंस्पायरेशन है, इंस्पायरेशन में क्या होता है, देखें अब इंस्पायरेशन में आपको पता है कि जब हम इंस्पायर करते हैं ना तो हमारा P2 क्या हो जाता है, थोड़ा सा डिले हो जाता है, ऐसी है ना। जैसे जब हम इंस्पायर करते हैं तो हमारा P2 क्या होता है, डिले होता है, ठीक है। अब ये हमने नॉर्मल बनाया था, तो देखें चूंकि ये पैराडॉक्सिकल है तो इसमें पहले एओर्टा नहीं क्लोज होगा, इसमें क्या होगा, पहले आपका पल्मोनरी क्लोज हो जाएगा और बाद में क्या होगा, आपका एओर्टिक क्लोज होगा। लेकिन अब हमने क्या किया है, अब हमने इंस्पायर किया है। तो आप हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि जब भी हम इंस्पायर करते हैं तो हमारी जो पल्मोनरी वेल्व है, जो हमारा राइट वेंट्रिकल है, उसके अंदर ज्यादा ब्लड जाता है। चूंकि उसके अंदर ज्यादा ब्लड जाता है तो उसमें क्या होगा, आपका जो पल्मोनरी वाली बार है वो थोड़ी सी डिले होके आगे चली जाएगी। तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो इस तरह बनेगा, ये आपकी क्या है, P2 है, और इसके बिल्कुल साथ करके आपका क्या बनेगा, A2 बनेगा, जो मैंने ब्लू कलर का बनाया। देखिए दोबारा समझे इसको, देखिए मैंने कहा कि अगर हम नॉर्मल बात करें ना तो पहले हम A2 होते हैं, हमेशा हमारी A2 बनती है, बाद में P2 बनती है। लेकिन चूंकि ये एक पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग है, इसके अंदर जो पेशेंट है उसको एओर्टिक स्टेनोसिस है, तो इसमें हमें बार किस तरह मिलेगी कि हमारी जो बार है वो उलट हो जाएगी, पहले P2 होगी बाद में A2 होगी। उलट हो गया ना। अच्छा उसके बाद अब हमने क्या किया है, अब इसी पेशेंट ने इंस्पायर कर लिया है, तो चूंकि इसी पेशेंट ने इंस्पायर कर दिया है तो इसकी जो P2 होगी वो थोड़ी सी डिले होके आगे की तरफ मूव कर जाएगी, किसकी तरफ, A2 की तरफ। तो इसमें क्या होगा, जो आपका P2 होगा वो थोड़ा सा डिले करके A2 के मजीद करीब पहुंच जाएगा। तो इसी तरह आपकी बुक ने ये डायग्राम बनाई हुई है कि इसमें लिखा हुआ है कि उसने लिखा है कि इसमें क्या होता है कि ऑन इंस्पायरेशन जो P2 है इट क्लोजेस लेटर एंड मूव क्लोजर टू द A2। मैं आप इसको लिख भी देता हूं ताकि आपको ये लाइन समझ आ जाए, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग टॉपिक है। देखिए ऑन इंस्पायरेशन, इसमें आप क्या करते हैं, जब आप इंस्पायर करते हैं तो ऑन इंस्पायरेशन जो आपकी P2 होगी, P2 मूव्स मोर क्लोजर, ठीक है, P2 मूव्स मोर क्लोजर टू द A2, ठीक है। जो आपकी P2 होगी ये आपके A2 के मजीद क्लोज क्या हो जाएगी, मूव कर जाएगी। और चूंकि ये नॉर्मल से काम हट के हो रहा है तो इसको हम कहते हैं पैराडॉक्सिकली, ठीक है, इट इज कॉल्ड पैराडॉक्सिकली। तो ये पैराडॉक्सिकली क्या करेगी, आगे की तरफ मूव करेगी, तो एलिमिनेटिंग द स्प्लिट। उसके अलावा उसने लिखा हुआ है कि ऑन एक्सपायरेशन द स्प्लिट कैन बी हर्ड, जो स्प्लिट है हम उसको ऑपोजिट हर्ड सुन सकते हैं, ठीक है। तो बस आपने इतना याद रखना है कि जो पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग है ये हमें किस कंडीशन के अंदर मिलती है, जिसमें आपका जो क्या होगा, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक होगा और एओर्टिक स्टेनोसिस होगी, ठीक है। तो हम ना इसको थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। देखें सबसे पहले हमने पढ़ा
कि हमारे पास जो वाइड स्प्लिटिंग है वो हमें किसके अंदर मिलती है। तो वाइड स्प्लिटिंग हमने अभी अभी पढ़ा कि वाइड स्प्लिटिंग हमें हर उस कंडीशन के अंदर मिलेगी जिसमें क्या होगा, जिसके अंदर हमारा जो राइट वेंट्रिकल है उसके अंदर एम्पटिंग डिले होगा। राइट वेंट्रिकल हमारा प्रॉपर तरीके से डिले नहीं कर पाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम मिसाल के तौर पर बात करें तो डेट इज पल्मोनरी स्टेनोसिस। जो आपका पल्मोनरी स्टेनोसिस है, पल्मोनरी स्टेनोसिस इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक। उसके बाद हमने बात की कि आपकी जो फिक्स्ड स्प्लिटिंग है, ठीक है, फिक्स्ड स्प्लिटिंग इसका एमसीक्यूज काफी पूछा जाता है। तो फिक्स्ड स्प्लिटिंग में आपने याद रखना है कि इसका एक निमोनिक है, जो आप बुक पढ़ रहे हैं उसका नाम फर्स्ट एड है ना, तो इसमें इसको आपने एफ ए से याद रखना है। एफ से क्या होगा फिक्स्ड और ए से क्या होगा ए एस टी। तो जो लोग ए एस टी का शिकार होते हैं जिनमें ए एस टी होता है उनमें हमें फिक्स्ड स्प्लिटिंग मिलती है। उसके बाद हमारी जो अगली आती है दैट इज योर पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। देखिए जो पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग है इसमें क्या होता है, पैराडॉक्सिकल का मतलब होता है ऑपोजिट हो जाना। तो अगर आपकी एओर्टा से पहले पल्मोनरी, मतलब कि नॉर्मल ये है कि पहले एओर्टा क्लोज होगा बाद में पल्मोनरी होगा, बट इसमें ऑपोजिट हो जाता है, पहले पल्मोनरी बाद में एओर्टा। तो ये आपको किस कंडीशन के अंदर देखने को मिलता है, जिसमें आपको एओर्टिक स्टीनोसिस होगी, जिसमें क्या होगा एओर्टिक स्टीनोसिस होगी, और आपको इसमें लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। ठीक है, तो ये तीन इसमें आपने याद रखने हैं कि वाइड स्प्लिटिंग किसके अंदर मिलती है, फिक्स स्प्लिटिंग इसके अंदर मिलती है, और पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग आपको किसके अंदर देखने को मिलती है। ठीक है, ये आपका इसमें कॉन्सेप्ट है। उसके बाद हम ना बुक पे चलते हैं और बुक को जरा ओपन करते हैं, और इसमें ना इससे अगले पेज पे ना उसने आपको बताया हुआ है कि अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट। तो उसमें कोई समझाने वाली तो खास बात नहीं है। तो ये मैंने आपको सारा टॉपिक पढ़ा दिया, वैसे आप इसको एक दफा रीड कर सकते हैं। लेकिन हम अगले टॉपिक पे चलते हैं, और ये है आपकी अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट। ठीक है, तो इसके अंदर ना आपने एक निमोनिक याद रखना होता है, इसको हम कहते हैं एपीटीएम। ठीक है, इट इज कॉल्ड एपीटीएम। ठीक है, तो अगर हम इसको याद रखें, देखें ये हमारा निमोनिक है ए पी टी और एम। तो इसकी हम मतलब अपने हम किस वैल्व को हम कहाँ पे अस्कल्टेट कर सकते हैं, ये हमें उस इस डायग्राम ने बताया हुआ है। तो आपने याद रखना है ए पी टी एम, और एक इसका नंबर याद रखना है 2245। ठीक है, 2245। देखिए मैं आपको समझाता हूँ ये क्या चीज है। सबसे पहले एम से क्या होगा मिट्रल वैल्व, एम से क्या होगा मिट्रल वैल्व। तो मिट्रल वैल्व को हम कौन सी इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर सुनते हैं, तो मिट्रल वैल्व आपको सबसे बेस्ट जहां पे सुनाई देता है दैट इज योर फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। वो क्या है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। तो ये उसने डायग्राम भी बनाई है, देखें ये वाली जो मतलब है ये वाला पॉइंट, ये वाला, इसमें क्या है आपको मिट्रल वैल्व के मरमर्स या फिर मिट्रल वैल्व के जो साउंड है वो बहुत अच्छा सुनाई देता है। और ये कौन सी स्पेस है, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस आपकी लेफ्ट साइड की तरफ। ठीक है, तो लेफ्ट साइड की जो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस है वहां पे आपको मिट्रल वैल्व बहुत अच्छे तरीके से सुनाई देता है। उसके बाद अगर हम ऊपर जाएं तो टी से क्या होगा, टी से होगा ट्राइकस्पिड वैल्व। जो ट्राइकस्पिड वैल्व है ये आपको फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में बेस्ट सुनाई देता है, और इस ये आपकी ये वाली स्पेस है। ठीक है, ये वाली, तो आपका जो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस है लेफ्ट साइड, ठीक है, तो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड, यहाँ पे आपका कौन सा वैल्व सुनाई देगा, दैट इज योर ट्राइकस्पिड वैल्व। उसके बाद आपका आ जाता है जी पी, पी से क्या होगा पल्मोनरी वैल्व। तो पल्मोनरी जो वैल्व होता है ये भी आपको सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड, ठीक है, ये भी आपका सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड पे। और आपका जो ए होता है इससे आपने याद रखना है एओर्टिक वैल्व, और ये आपको बेस्ट सुनाई देता है किसमें, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस बट राइट साइड के अंदर। राइट साइड के अंदर सिर्फ आपका एक ही वैल्व है जिसका नाम एओर्टिक वैल्व है, बाकी सारे के सारे जो वैल्व्स हैं वो आपको लेफ्ट साइड पे अच्छे सुनाई देते हैं। और इसको याद रखने का तरीका क्या है, एपीटीएम 2245। ठीक है, ए से क्या होगा एओर्टिक जो आपको सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर, पी से पल्मोनरी जो सेकंड इंटरकोस्टल के अंदर, टी से ट्राइकस्पिड जो आपको फोर्थ इंटरकोस्टल के अंदर, और जो आपका मिट्रल होता है ये आपको फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर बहुत अच्छे तरीके से सुनाई देता है। ठीक है, तो ये जो डायग्राम है ना इसमें और आपने कुछ भी नहीं करना, जस्ट आपने अस्कल्टेटिंग पॉइंट्स याद रखने हैं कि कौन सा वैल्व हमें कहाँ पे बेस्ट सुनाई देता है। हम उसके अगर मरमर से सुनना चाहें तो वो हमें कहाँ पे बेस्ट सुनाई देंगे। ठीक है, तो हम इंशाल्लाह इस क्लास से आगे हम स्टार्ट करेंगे मरमर्स को, कि मरमर्स क्या होते हैं। ठीक है, तो वो हम अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल आपको इतना पता होना चाहिए कि एक्सकल्टेशन ऑफ हार्ट के कौन कौन से पॉइंट्स होते हैं। ठीक है, तो हम इससे अगली क्लास के अंदर स्टार्ट करेंगे मरमर्स को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको आपने अच्छे तरीके से करना है। ठीक है, तो चलें जी हम मिलेंगे अगली क्लास के अंदर।